हमारी कुदरत में कई ऐसे रहस्य छिपे हैं जिसके बारे में इंसान आज भी नहीं जानता है। एक ऐसा ही रहस्य फ्रांस के बरगंडी राज्य के टोनेरो शहर में है, जहां पर हजारों सालों से 300 लीटर से ज्यादा पानी हर सेकंड रहस्यमय तरीके से जमीन से बाहर निकल रहा है। और आज तक इंसान इस चीज का पता नहीं लगा पाया है कि इतना सारा पानी आखिरकार लगातार कैसे और कहां से बाहर आ रहा है। फ्रांस से होकर लगातार बहने वाले इस पानी को फोसे डियोनी स्प्रिंग नाम दिया गया है। गाइस, क्या आप इससे पहले तक इस रहस्यमय जगह के बारे में जानते थे? कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। और किसी एक बढ़िया कमेंट को हम लोग पिन भी करेंगे और आपको जीतने का मौका मिल सकता है एक अमेजिंग प्राइस। मिलता है अगली वीडियो में।